दुबई में शाहरुख खान की पावर मोदी जी से ज्यादा है। शाहरुख खान दुबई के किसी भी 5 स्टार 7 स्टार होटल में फ्री में खा सकते और फ्री में रह सकते हैं, और ऐसा करने वाले दुबई के पहले इंसान वहाँ के किंग हैं। और उसके बाद दूसरे नंबर पर भी शाहरुख खान का ही नाम आता है। इनका वहाँ पर इतना बड़ा रुतबा है कि 2020 में जब शाहरुख खान 55 साल के हुए तो वे इंडिया के पहले ऐसे इंसान थे जिनका बर्थडे बुर्ज खलीफा के LED शो पर मनाया गया, जिसके 30 सेकंड का चार्ज लगभग 50 लाख रुपए होता है, लेकिन फिर भी उनके लिए वह फ्री में था। और ऐसा हो भी क्यों ना, शाहरुख खान दुबई के ब्रांड एम्बेसडर जो है। इसी बात पे शाहरुख खान के लिए 1 लाइक तो बनता है।